अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। तो गाइस इस वक्त सुबह के बज रहे हैं 7 और मुझे आज जाना है कॉलेज और कॉलेज जाने के लिए मुझे होना पड़ेगा तैयार। और आज का व्लॉग यहीं से शुरू करते हैं। वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. गाइस अब मैं कॉलेज के लिए तैयार हो गया हूँ। चेक करें, मैंने यूनिफॉर्म पहन लिया और अब तैयार होने के बाद अब बैग में रखेंगे बुक्स। चले चलते हैं। गाइस ये रहा मेरा बैग और ये रही मेरी बुक्स। और अब इनमें से पता नहीं कौन सी बुक्स लेके जानी है, कि पता नहीं ये लेके जानी है कि ये रजिस्टर या ये वाली बुक। अब गाइस मुझे अब पता नहीं चल रहा कि कौन सी बुक लेके जानी है। तो चलें, मैं बुक्स रख कर आपसे मिलता हूँ। गाइस बुक्स को मैंने बैग में रख लिया और अब करते हैं नाश्ता और फिर नाश्ते के बाद चलते हैं कॉलेज। गाइस आज नाश्ते में हमारे चाय है और बर्गर खानी है और अभी हम करते हैं नाश्ता और फिर चलते हैं कॉलेज। Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and आज हमारा ND3 में लेक्चर था तो वो हमने ले लिया। अब हमारा लेक्चर है वो जो नीचे बेसिक मशीन में। तो चले अब बेसिक मशीन में। ये आज हमारा लेक्चर बेसिक मशीन शॉप में है, तो अब हम बेसिक मशीन शॉप की तरफ जा रहे हैं। ये देखिए, ये हमारा सारा कॉलेज है। The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. अभी हम बेसिक मशीन शॉप में काम करने लगे हैं और इसके लिए हमें एप्रन की ज़रूरत होगी। तो अभी हम अपने बैग से एप्रन लेंगे। चले लेते हैं जो ये हमने एप्रन ले लिया और अब आपको पहन के मिलते हैं। मैंने एप्रन पहन लिया और अब मैं मशीन पर काम करने लगा। along the way.
और ये हमारी कैंटीन है, चेक करें। अभी हमें कॉलेज से छुट्टी हो गई है और अब हम जा रहे हैं एकेडमी। और ये सेकंड शिफ्ट वाले बच्चे आने शुरू हो गए हैं, देखें। ये हमारे शाह जी हैं जो हमारे सादे मोहतरम हैं। और शाह जी क्या हाल चाल है? बहुत प्यारे लग रहे हैं। ये देखिए शाह जी अपना काम का, हम अकेडमी जाने लगे हैं, तो चले। इस गली में अकेडमी है और इधर खाने पीने के होटल वगैरह बहुत ज़्यादा हैं, चेक करें। हमें अकेडमी से छुट्टी हो गई है और अब हम घर जा रहे हैं। इधर से बैठेंगे अच्छे में, फिर घर चलेंगे। आगे चलिए। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. गाइस मैं सुबह 8 बजे के कॉलेज गया हुआ था ना, अभी वापस आया हूँ और अब बजते हैं 3। और मैं सुबह 8 बजे कॉलेज गया था, तो 8 बजे मैं कॉलेज गया और वहाँ से 1 बजे फ्री हुआ। और 1 बजे फ्री होने के बाद मैं वहीं से सीधा चले गया अकेडमी। और फिर मैं अकेडमी से 2:30 बजे फ्री हूँ। 2:30 बजे फ्री होने के बाद अब घर पहुँचा हूँ और अब बजने 3। और फिर मैंने आके अभी मुँह हाथ धोया, तो मैंने कहा चले थोड़ा सा व्लॉग बना ले। और व्लॉग बनाने के बाद अब मैं खाता हूँ खाना और अब आपको खाना खाकर मिलते हैं। तो गाइस अभी मैं खाना खाकर ऊपर आया, तो मैंने कहा चलो अब खाना खा लिया, चले ऊपर जाके अब तोतों को भी दाना डालते हैं। तो चले फिर अब तोतों को डालते हैं दाना। ये सबसे पहले इनका ये कील नीचे करेंगे, फिर ये दरवाज़ा खोलेंगे। दरवाज़ा खोलने के बाद अब ये दाने वाली उठाएंगे और ये पानी वाली बाइट निकालेंगे। पहले रखते हैं दाने को अंदर, ये रख दिया दाना। और अब ये देखिए ये तोता खाने भी आ गया। और अब ये रखेंगे पानी वाली, ये देखिए पानी वाली भी लगा दी है, दाने वाली भी लगा दी है। और अभी ये माशाल्लाह तोते खाने भी आ गए हैं दाना। आज पहनने के लिए मैंने अपने कपड़े निकाल लिए हैं और अब बारी आती कपड़ों को इस्त्री करने की। तो चलिए मैं दिखाता हूँ मैंने कौन से कपड़े पहनने के लिए। आज मैंने ये निकाले हैं, ब्लैक शर्ट निकाली है और ये ब्लैक ट्राउज़र निकाला है। तो अब बारी आती है इनको इस्त्री करने की। तो चले इस्त्री करके आपको मिलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस मैंने अपने कपड़े इस्त्री कर लिए हैं। तो अब कपड़े इस्त्री करने के बाद बारी आती है इनको पहनने की। तो चलो पहनकर आपको मिलते हैं। और अब बारी आती है दूध लेने की। तो चले फिर दूध लेने चलते हैं। फाइनली मैं दूध लेकर वापस आ गया। बारी आती है इस व्लॉग को एंड करने की। उम्मीद करता हूँ कि आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अब मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। इस व्लॉग को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।